एक सुंदर बगीचे में मिट्ठू तोता रहता था। उसका रंग हरा था और उसकी लाल चोंच बड़ी चमकीली थी। मिट्ठू रोज सुबह मीठे स्वर में टिंग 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 बोलकर सबको जगा देता था। एक दिन उसने देखा कि बगीचे के बीच में एक पुराना पेड़ धीरे धीरे बोल रहा है। पेड़ बोला, मिट्ठू, क्या तुम मेरी मदद करोगे? मेरी शाखाएं सूख रही हैं। मिट्ठू तुरंत उड़कर बादलों से बात करने गया। उसने गाना गाया, बादल मामा पानी बरसा दो, मेरे पेड़ दोस्त को हरा कर दो। बादल खुश होकर झमाझम बरसने लगे। पेड़ फिर से हरा भरा हो गया और बोला, धन्यवाद मिट्ठू, तुम सच्चे दोस्त हो। अब हर दिन मिट्ठू और पेड़ साथ गाते, दोस्ती सबसे बड़ी ताकत है।